नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल ऑटोमोटिव सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। आज का जो मेरे पास गाड़ी है वो रेनो का क्यूड गाड़ी है, आप देख सकते हो। तो इसमें जो कंसर्न है वो स्टार्टिंग प्रॉब्लम है और गाड़ी RSA से आया है वो है। तो इसमें चेक करते हैं कि किस टाइप का कंसर्न है। तो एक बार चेक करेंगे। प्रॉब्लम बता देता हूँ मैं सबसे पहले आपको, और बाहर गाड़ी का व्यू भी दिखा देता हूँ कि काफ़ी व्यूअर्स बोलते हैं कि आप गाड़ी का व्यू नहीं दिखाते हो। तो गाड़ी का व्यू दिखा देता हूँ। ये आप मेरा क्यूड गाड़ी है, इधर भी दिखा देता हूँ आपको। इंजन कंपार्टमेंट का पहले कंप्लीट ये दूंगा, दिखा देता हूँ आपको। तो उसके बाद ही आपको बता पाऊँगा कि मेरा कंसर्न किस टाइप से आ रहा है। पहले गाड़ी का कंप्लीट व्यू दिखा देते हैं। तो ये मेरा क्यूड गाड़ी है। इधर का बेजिंग की बात करूँ तो देख सकते हो आप, रेनो का क्यूड है। तो कंप्लीट पहले मैं दिखा देता हूँ। और गाड़ी में जो कंसर्न है वो स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। और मार्केट से इनमें CNG भी लगवा रखा है। तो सबसे पहले गाड़ी की कंसर्न चेक करेंगे। तो कंसर्न चेक करने के लिए सबसे पहले अपन को की को ऑन करते हैं, जो कि मैंने कर रखा है, और गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, आप देख सकते हो। वापस ऑफ करके स्टार्ट कर रहा हूँ, स्टार्ट कर रहा हूँ, आप देख सकते हो। कंटिन्यू स्टार्ट कर रखी है मैंने, लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है अभी, सेल्फ भी नहीं ले रही है गाड़ी। तो इस तरीके के केस को कैसे डायग्नोज करना है, गाड़ी आपका स्टार्ट नहीं हो रहा तो इस तरीके से कैसे चेक करोगे आप। तो कम्प्लीटली फ्यूज़ चेक करना है। तो फ्यूज़ का व्यू दिखा देता हूँ कि जो कि मैंने कर लिया था फ्यूज़ चेक। पर फ्यूज़ों में कोई इशू नहीं है, इसके अंदर पूरा प्रॉपर से सारे फ्यूज़ देखे हैं मैं। और ये मेरा जो वर्जन है वो 2022 का मॉडल है, न्यू जनरेशन में। तो सारी चीज़ चेक करेंगे। आप देख सकते हो इंटरनल BCM भी है इसके अंदर, जो कि इसका सेपरेट अलग से BCM दिया है, जबकि ओल्ड मॉडल में नहीं दिया हुआ है। तो फ्यूज़ सारे सही है। एक बार बाहर का व्यू भी दिखा देता हूँ। बाहर में भी प्रॉब्लम आ रहा है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो बाहर देखते हैं कि इसका फ्यूज़ बॉक्स वगैरह मैंने आपको दिखा देने हैं कि मैंने चेक तो कर लिया है, बाकी प्रॉब्लम नहीं मिला वहाँ पर भी। इधर के फ्यूज़ दिखा देता हूँ। कम्प्लीटली मैंने चेक कर लिए हैं सारे टोटली, लेकिन कुछ भी यहाँ पर इशू नहीं मिला है मेरे को। और बैटरी भी मैंने चेक कर लिया है, 12 वोल्टेज पूरे प्रॉपर हैं। तो गाड़ी को और विजुअली चेक करना है चारों तरफ से, तो पर इसमें कुछ फॉल्ट नज़र नहीं आ रहा है मेरे को। तो इनसाइड के यानी पैसेंजर कंपार्टमेंट की फ्यूज़ बॉक्स एंड इंजन कंपार्टमेंट की फ्यूज़ बॉक्स कम्प्लीटली चेक कर लिया है मैंने, लेकिन इसका प्रॉब्लम फ्यूज़ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिला मेरे को, और ना ही कुछ इशू मिला। और अब मीटर की बात करें तो यहाँ पर भी सारी कंप्लीट लाइटें ऑन हो रही है, आप देख सकते हो। इसमें कुछ भी इशू नहीं है। और बात करें तो चाबी की बात कर लेते हैं। अंदर से इनसाइड से लॉक अनलॉक करते हैं। तो आप देख सकते हो प्रॉपर लॉक अनलॉक हो रहा है, तो मैं दिखा सकता हूँ आपको। तो इधर से लॉक अनलॉक प्रॉपर हो रहा है। तो की से बात करें कि मेरा एम्बुलाइजर सिस्टम काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो चीज़ चेक कर लेते हैं। तो वो चीज़ चेक करते हैं एक बार। तो ये कर नहीं रहा है अभी भी काम, तो हो सकता है मेरा की में प्रॉब्लम हो, सेल्फ क्यों नहीं ले रहा है, वो चीज़ चेक करेंगे। तो चाबी लॉक अनलॉक नहीं हो रहा है, बाकी इनसाइड से हो रहा है लॉक अनलॉक। तो यहीं माइंड लगाना अपन को कि क्या करना है। और इधर क्रैंक करते हैं तो स्टार्ट नहीं होता है। तो सबसे बड़ी समस्या यही है। तो आपको दिखा दूँ मैं कंप्लीट, ये दिखाई दिया था मैंने आपको भी। तो ये गाड़ी का स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। कंप्लीट फ्यूज चेक करने के बाद भी कुछ भी इशू नहीं मिला। तो इस प्रॉब्लम को फाइंड करेंगे कि ये प्रॉब्लम किस टाइप से आ रहा है और ये काम क्यों नहीं कर रहा। तो सबसे पहले चाबी को ही चेक करेंगे कि चाबी लॉक अनलॉक क्यों नहीं कर रहा है। हो सकता है मेरा एम्बुलाइजर एक्टिव नहीं हो ना हो। तो सबसे पहले एक बार स्कैन टूल लगा लेते हैं। स्कैन टूल लगाने से ये फ़ायदा रहेगा कि कोई DTC तो नहीं आ रहा है। बाकी क्रैंकिंग होना चाहिए अगर आप देखा जाए तो, पर लेकिन ये जो मेरा 2022 का जो BS6 गाड़ियाँ हैं उनके अंदर अगर आपको कोई भी अलग से एक्स्ट्रा इशू होगा तो आपकी गाड़ी क्रैंक भी नहीं लेगा, कुछ भी हो सकता है। आप देख सकते हो इसमें एयरबैग वगैरह की लाइट नहीं आ रही, जो कि मेरे पिछले वीडियो में मैंने दिखाया था आपको। फिर भी इसमें फॉल्ट है, तो मैं एक बार स्कैन टूल लगा लेता हूँ। तो कंप्लीट स्कैन कर लिया है मैंने। तो आप देखते हैं एक बार सारे कंप्यूटर्स में सब में स्टोर में इसमें फ़ॉल्ट आ रहा है। तो UCS का फ़ॉल्ट देखते हैं। तो स्टोर फॉल्ट में मेरा स्टार्टर रिले का ओपन सर्किट दिखा रहा है। दूसरा UCS के बाद में देखते हैं एयरबैग में क्या प्रॉब्लम आ रहा है। एयरबैग में पावर सप्लाई वोल्टेज वार्निंग लाइट एंड पैसेंजर कम डिटेक्शन ये भी आ रहा था। इसमें एक बार देख लेते हैं। जबकि इसमें लाइट नहीं आ रहा है, आप देख सकते हो, पर इसमें फास्ट में मेरा DTC दिखा रहा है। चलो इसको भी देखते हैं। नेक्स्ट कंप्यूटर का भी देखते हैं अपन क्या है। इंस्ट्रूमेंट पैनल में अगर बात करें तो इंस्ट्रूमेंट पैनल के अंदर जो DTC आ रहा है फ्यूल सेंटर सर्किट ओपन सर्किट हो सकता है। तो मेरा ये प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि फ्यूल सेंटर ओपन सर्किट दिखा रहा है। तो एक बार चेक करेंगे इसको भी। वापस से बैक करते हैं। इसको बैक करने के बाद में और चीज़ सारे कंप्यूटर्स का DTC चेक करना है।
और जो मेरा मेन ECU है इंजेक्शन कंप्यूटर, उसको देख लेते हैं उसमें क्या दिखा रहा है। तो इसमें तो आप देख सकते हो काफ़ी मिसफायर सिलेंडर, फ्यूल सर्किट, काफ़ी लाइट दिखा रहा है। तो सबसे पहले जो मेरा फ्यूल सिलेंडर का लाइट दिखा रहा है वो चीज़ चेक करेंगे। तो पहले इंस्ट्रूमेंट पैनल में चलते हैं कि ओपन सर्किट क्यों दिखा रहा है। लेकिन आप देखने की एक चीज़ है कि ओपन सर्किट दिखा रहा है लेकिन स्टोर्ड में दिखा रहा है। ये कभी हो सकता है कभी प्रॉब्लम आया हो। तो सबसे पहले DTC सारे जितने भी कंप्यूटर्स आए हैं उनके अंदर अगर रेड के अंदर अगर DTC आ रहा है कंटिन्यू तो आपका प्रॉब्लम है, यानी प्रेजेंट में प्रॉब्लम है। स्टोर्ड में प्रॉब्लम आया इसका मतलब समझते हो आप पहले प्रॉब्लम आया होगा, हो सकता है अभी नहीं हो। तो इसको सबसे पहले रिजोल्व करने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें DTC को क्लियर करना है। जब भी आप कोई डायग्नोस करो तो यही चीज़ का ध्यान रखना है। सबसे पहले अगर आपका स्टोर में सारी DTC हो, उनको सेव कर लो। सेव करने के बाद में आप क्लियर करो उनको कि क्या क्लियर था, कि आपको माइंड में पता रहे कि जब मैं अब वापस से अगेन चेक करूँ कि क्या DTC आ रहा था, पहले भी यही आ रहा था या बाद में भी यही आ रहा है, तो वो चीज़ आपको कंफर्म रहे। तो आप देख सकते हो मेरा गाड़ी का DTC क्लियर नहीं हो रहा है। इसका मतलब मेरा कुछ न गाड़ी के अंदर फॉल्ट है, इसलिए क्लियर नहीं हो पा रहा है। वापस स्कैन करते हैं गाड़ी को, इसीलिए मेरा DTC क्लियर नहीं हो रहा। और कौन से कंप्यूटर में क्या है वापस से अगेन चेक करते हैं। तो ये हमें कंटिन्यू चेक करते रहना है। तो आप देख सकते हो वापस से सभी में येलो लाइट आ रही है और सभी में स्टोर्ड फॉल्ट है। तो इसको डायग्नोस करें, कैसे करें कि कैसे मेरा सेल्फ लो। तो सबसे पहले हमारा चाबी काम नहीं कर रहा है, हो सकता है एम्बोलाइज़र की वजह से भी प्रॉब्लम हो, तो ये भी हो सकता है। तो सबसे पहले फ्यूल सिलेंडर को देख लेते हैं। पर फ्यूल सिलेंडर की वजह से गाड़ी क्रैंक लेगा, तो मेरे को फ्यूल सिलेंडर देखने की ज़रूरत नहीं है। गाड़ी क्रैंक तो होना चाहिए कि बाकी मेरा क्रैंक ही नहीं हो रहा। आप देख सकते हो बार बार मैं क्रैंक कर रहा हूँ, क्रैंक नहीं हो रहा। तो फ्यूल सिलेंडर का मान सकते हैं कि गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा लेकिन क्रैंकिंग तो करेगा ना। तो मेरा सबसे पहले मेरे को जो लॉक अनलॉक नहीं कर रहा है, चाबी की वजह से भी ये दिक्कत आता है। तो मैं लॉक अनलॉक अगेन कर रहा हूँ बट नहीं हो रहा है, आप देख सकते हो। तो एक बार अंदर से इनसाइड का व्यू भी दिखा देता हूँ कि बाहर से अगर मैं इससे इस साइड से कर रहा हूँ, कंटिन्यू कर रहा हूँ, तो आप लॉक अनलॉक देख सकते हो। और ये जो इंडिकेट ब्लिंक हो रहा है ये भी देख सकते हो। जैसे मैं लॉक कर रहा हूँ तो मेरा लॉक होते ही ब्लिंक करने लग जाता है। तो यहाँ से हो रहा है, की से क्यों नहीं हो रहा। तो की को एक बार कम्प्लीटली ओपन करेंगे, हो सकता है मेरा की में ही फॉल्ट हो। तो एक बार चाबी को ओपन करेंगे, तो की को ओपन करते हैं, की को देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। तो की को सबसे पहले ओपन करना है और की को देखते हैं। और की को देखते हैं, एक मिनट, क्या कंडीशन है इसके अंदर आप देख सकते हो। तो आपने कुछ नोटिस किया, आप देख सकते हो इसमें मैंने जैसे ओपन किया, इसका जो मेरा 2032 जो CR का जो सेल है पैनासोनिक का, उसके अंदर जो सेल का जो डायरेक्शन है वो गलत तरीके से लगा हुआ है। मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ आपको, ये वाला ओपन, ये हिस्सा देख सकते हो। ये यहाँ पर भी आप देख सकते हो एक छोटा सा प्लस का चेन बना हुआ है जो कि नीचे होना चाहिए, और जबकि मेरा सेल में ऐसा है लगा हुआ है। तो इस कंडीशन में भी आपका गाड़ी सेल्फ नहीं लेगा। तो ये चीज़ ही देखनी है आपको। तो गाड़ी को वापस से इस सेल को इस तरीके से लगा के चेक करते हैं एक बार गाड़ी को कि क्या कंडीशन है। और इसके अंदर ये देख सकते हो आप, प्लस का जो चेन बना हुआ हमेशा नीचे रहेगा, इसका साइन मार्किंग जरूर ध्यान रखना। एक सेल का साइन बन के प्लस का नीचे रखा हुआ है साइन। और इसकी बात करें तो प्लेट को भी देख लेते हैं कि प्लेट का कुछ डैमेज तो नहीं किया। और कस्टमर ने हो सकता है सेल वेल लगवाने के बाद में ही प्रॉब्लम आया हो। पर ये तो 7 का सेल है, पैनासोनिक का जो आता है वो 7 का सेल है। तो इसको एक बार फिटिंग कर लेते हैं। तो प्रॉपर फिटिंग करेंगे, एक बार चाबी को ये फिटिंग कर दिया और सेल को प्रॉपर तरीके से लगाएंगे। उसके बाद में देखेंगे क्या कंडीशन है। तो इसको थोड़ा सा पत्ती को थोड़ा ऊपर करना पड़ेगा हल्का सा, ताकि इसका प्रॉपर इसका वोल्टेज शो लगे। तो ऐसे सेल को इंस्टॉल करना है। तो कम्प्लीटली मैंने दिखाया कैसे इंस्टॉलेशन करना है, वो भी मैंने बताया आपको। और जो प्रॉब्लम अगर चाबी का गलत तरीके से सेल लगा रहेगा तो मेरा जो फ्रीक्वेंसी जाना चाहिए, आपका सेल वीक हो जाएगा तब भी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन आपको प्लस माइनस का ध्यान रखना है। सेल का अगर प्लस माइनस अगर गलत तरीके से लगा हुआ है तो जो मेरा फ्रीक्वेंसी से सिग्नल जाना चाहिए, मेरे चिप से जो सिग्नल जाना चाहिए मेरे कंप्यूटर को फ्रीक्वेंसी के द्वारा, वो सिग्नल प्रॉपर नहीं जा पाएगा, क्योंकि उसमें जो इसकी जो रेडियो फ्रीक्वेंसी है वो ऑफ हो जाएगा। तो मेरा की मेरा डिसमैच हो जाएगा। जो मेरा जो इसमें केन कम्युनिकेशन के द्वारा जो सिग्नल्स में बात होती है वो बात नहीं हो पाएगी। इसी वजह से मेरा प्रॉब्लम आएगा। तो क्रैंक भी नहीं करेगा। ये मेरा एक सेफ्टी फीचर है, क्योंकि आपका जो वोल्टेज सप्लाई जो चिप को जा रहा है, जो सिग्नल जाना चाहिए वो गलत तरीके से वोल्टेज जा रहा है, प्लस की जगह माइनस जा रहा है, तो आपका ये की बिल्कुल डेड हो जाएगा। और इस कंडीशन में हमारा का जो इंजेक्शन कंप्यूटर है कम्प्लीटली लॉक कर देगा सिस्टम को। तो ये हमेशा ध्यान रखना है आपको। तो मैं इसको कम्प्लीटली वापस से फिक्स करते हैं, और ये मैंने फिक्स कर दिया है, आप देख सकते हो कम्प्लीटली फिक्स कर दिया। और इसको लॉक अनलॉक चेक करते हैं कि लॉक अनलॉक हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो लॉक अनलॉक अभी भी नहीं हो रहा है मेरा, किसी में मैं कर रहा हूँ, आप देख सकते हो। पर एक बार यहाँ लॉक अनलॉक नहीं हो रहा, हो सकता है मेरा सेल ख़राब हो। तो इसको वापस ओपन करके एक बार बाद में देखेंगे। पहले गाड़ी को देखते हैं कि गाड़ी स्टार्ट हो रहा है या नहीं हो रहा, या क्रैंकिंग हो रहा नहीं हो रहा। तो यही मेरा फॉल्ट है। तो गाड़ी को स्विच लगाएंगे और स्विच ऑन करेंगे। तो स्विच ऑन कर दिया है मैंने, आप देख सकते हो
और स्विच ऑन करने के बाद में गाड़ी को एक बार क्रैंक करना है। तो क्रैंक हो रहा कि नहीं हो रहा वो दिखा देता हूँ मैं आपको। तो पहले सबसे पहले कंप्लीट व्यू दिखा देता हूँ आपको। और गाड़ी मेरा स्टार्ट हो गया है नॉर्मली, आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरीके से स्टार्ट हुआ है, कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। वापस अगेन देख लेते हैं। तो गाड़ी को वापस अगेन स्टार्ट करते हैं। तो यही मेरा फ़ॉल्ट है और मेरा फ़ॉल्ट क्लियर हो गया, आप देख सकते हो। तो कैसे फ़ॉल्ट रिजोल्व किया है मैंने, तो आप एक चीज़ को ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आप गाड़ी लॉक अनलॉक अभी भी नहीं कर रहा तो एक बार इसका प्रॉपर वोल्टेज चेक करेंगे। हो सकता है मेरा सेल ही ख़राब हो, तो कम्प्लीटली चेक करने के बाद ही आपको बताऊँगा। तो गाड़ी मेरा प्रॉपर स्टार्ट हो रहा है और बाहर भी दिखा देता हूँ कि बाहर मेरा इंजन स्टार्ट है। अगर आप या नहीं दिख रहा हो तो मैं बाहर दिखा देता हूँ कि गाड़ी स्टार्ट कर दिया है मैंने और गाड़ी का इंजन स्टार्ट है, देख सकते हो। तो गाड़ी को ऑफ़ कर देते हैं और ऑफ़ करने के बाद में मेरा की मैंने वापस से ले लिया है और ये लॉक अनलॉक नहीं हो रहा। तो इसका एक बार सेल का कंडीशन देखेंगे। हो सकता है कस्टमर ने बाहर सेल चेंज कराने के चक्कर में इसमें गलत लगवा लिया हो, इसीलिए मेरा प्रॉब्लम आ रहा हो। तो सबसे पहले सेल को इधर निकालेंगे। निकालने के बाद में की को थोड़ा साइड में रखेंगे और इसका वोल्टेज चेक करेंगे। सबसे पहले मल्टीमीटर को वोल्टेज पे सेट करना है और मेरी जो दोनों प्रोब है प्लस माइनस की, तो ये प्लस वाला हिस्सा प्लस में लगा देते हैं, माइनस का माइनस में लगा देते हैं और वोल्टेज देखते हैं कि कितना वोल्टेज आ रहा है। तो मैं आपको दिखा दूँ इधर से, आप देख सकते हो 1.47 वोल्टेज आ रहा है जो कि मैंने प्लस माइनस पे लगा रखा है। तो इसका जो वोल्टेज होना चाहिए, ये मेरा 3 वोल्ट का सेल है, आप देख सकते हो। इस पर वोल्ट भी लिखा हुआ है, ये देख सकते हो आप, ये 3 वोल्ट्स लिखा हुआ है, जबकि मेरा वोल्टेज 3 वोल्ट का सेल है। तो इसका जो वोल्टेज आना चाहिए वो 3 वोल्ट आना चाहिए, जबकि इसमें वोल्टेज कितना आ रहा है आप देख सकते हो 14। ये मैंने वापस से प्रोब को वापस गलत लगा दिया, सॉरी, इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका वैल्यू सही दिखाएगा 149। तो ये मेरा कम्प्लीटली डाउन है सेल कह सकते हैं जिसे, ऐसे सेल भी आप चेक कर सकते हो। तो ये मेरा कंप्लीट सेल वीक है, इसी वजह से मेरा लॉक अनलॉक नहीं हो रहा। और जो मेरा प्रॉब्लम था वो सेल को गलत तरीके से लगाने के बाद में मेरा जो गाड़ी क्रैंक ही नहीं कर रहा था, इसी वजह से प्रॉब्लम था। तो मेरा प्रॉब्लम रिजोल्व हो गया है। वापस अगेन इसको फिट करेंगे, तो इसको कंप्लीट फिटिंग करेंगे पहले। तो वापस इसको इससे फिट करना है और फिट करके ही आपको गाड़ी का क्रैंकिंग करना है। तो वापस इसको ऑफ़ करते हैं, इसको भी ऑफ़ करते हैं और गाड़ी को एक बार की को देखते हैं कि की की क्या कंडीशन है। तो वापस अगेन स्विच ऑन करते हैं और स्विच ऑन करने के बाद में गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो गाड़ी मेरा नॉर्मल स्टार्ट हो गया, आप देख सकते हो, कुछ भी इशू नहीं है मेरा। तो एक बार गाड़ी को स्कैन करते हैं कि मेरा कोड क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, जो कि पहले नहीं हो रहा था। तो कोड क्लियर करते हैं, एक बार सभी कोड क्लियर करेंगे। गाड़ी को पहले ऑफ़ करना है, स्विच ऑन करना है, डिलीट करना है, कंटिन्यू करना है, बस वही चीज़ देखनी है। बाकी मेरा केस क्लियर हो गया है। आप देख सकते हो छोटी छोटी चीज़ें काफ़ी परेशान करती है। तो कस्टमर ने बाहर मार्केट में सेल लगवाया होगा लॉक अनलॉक के चक्कर में, तो उसने उल्टा सेल लगा दिया, उसी के बाद में यानी गलत तरीके से सेल को लगा दिया है, इसी वजह से प्रॉब्लम आ रहा है। तो मेरा प्रॉब्लम रिजोल्व हो चुका है और वो भी बिल्कुल चंद मिनटों में हो चुका है। तो ऐसे आप डायग्नोज कर सकते हो। बाकी प्रोसेस टू प्रोसेस तो फॉलो करना ही पड़ेगा। वापस से रिप्लेस करते हैं और DTC को देखते हैं कि कौन सा DTC आ रहा है, ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। तो क्लियर करते हैं एक बार और देखते हैं कि मेरा सारे कंप्यूटर के DTC जाना चाहिए, जो कि आप देख सकते हो नो फॉल्ट विद दिस व्हीकल, यानी जो कंप्यूटर का जो कैटलॉग है उसके अंदर प्रेजेंट एंड स्टोर्ड फॉल्ट नहीं है मेरा। और वापस इधर बात करें वापस कंप्यूटरों की, तो इधर कंप्यूटर के आइकन भी दिखा देता हूँ, विदाउट फॉल्ट के सारे कंप्यूटर हैं। और गाड़ी को स्टार्ट भी कर लेते हैं और गाड़ी भी नॉर्मल स्टार्ट हो रहा है। तो थैंक यू दोस्तों, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मैं आपका अपना शंकर लाल। तो आप हमेशा आपको ध्यान रखना है, वीडियो को शेयर करते रहिए ताकि लोगों तक जानकारी पहुंचे। मैं आपको इससे भी अच्छे वीडियो दूंगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरा हौसला बढ़ाइए। और इसमें कुछ भी त्रुटि हो तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइए। थैंक यू।